So good morning once again to all of you. Today's topic of discussion is types of data transmission. Yesterday we discussed the data communication, and today we will discuss the types of data transmission. Now, data transmission can be defined as, or data transmission refers to the movement of data in the form of bits from one computing device to the other computing device. And this transfer of data takes place via some form of transmission or communication medium. For example, twisted pair cable, coaxial cable, fiber optics, yeah, electromagnetic waves. So simply, data communication means, jo humne kal discuss kara tha, so you don't need to get confused in between these two terms. Data communication means exchange of the data between two computing devices. And the data transmission means the movement of the bits between two computers. I mean, how the data is moving from one computer to the other computer. So communication means exchanging the data or the information, and data transmission means the movement of the data in the form of bits between two computing devices. Now, the types of data transmission. Data transmission can be of two types, parallel and serial. So this is number one, the parallel data transmission, and the second type of the data transmission is called serial transmission. The serial transmission is further divided into two categories, synchronous and asynchronous. तो जो आज का हमारा टॉपिक रहेगा वो इन्हीं चीजों पे रहेगा. हम डिस्कस करेंगे कि ये पैरेलल डेटा ट्रांसमिशन क्या होती है, ये सीरियल डेटा ट्रांसमिशन क्या होती है, और सीरियल की फर्दर दो कैटेगरीज हैं, सिंक्रोनस एंड एसिंक्रोनस. तो लेट्स स्टार्ट आवर डिस्कशन विद द पैरेलल डेटा ट्रांसमिशन. तो इन पैरेलल डेटा ट्रांसमिशन all the bits are transmitted simultaneously on separate communication lines. So it means, now suppose you have to send 8 bits. Yeah, you are sending a byte at the same time. So what will happen? You will be having 8 different lines to transmit the 8 bits. So this type of communication refers to the parallel transmission. When you transmit the multiple bits by using different communication lines at the same time. Multiple bits, multiple lines, and same time. This is called parallel transmission. So, आपको parallel transmission को याद रखने के लिए बड़ा simple सा ये formula है. Multiple line, multiple bits, जितनी bits होंगी उतनी lines, and the time will remain the same time pe multiple bits ko multiple lines pe transmit karna from one computing device to the other computing device is called parallel transmission. Now talking about the advantages of the parallel transmission, so the biggest advantage is the speed, because you are transmitting the multiple bits at the same time. So the biggest advantage of parallel transmission is the speed. Now talking about the disadvantages of the parallel transmission, obviously if you will be using the multiple lines to transmit the bits from one computing device to the other computing device, that will result in extra investment in form of transmission lines. Ab jaise for example, you have now suppose you have two computers, number one and number two, or two computing devices. Now if you want to transmit, suppose you want to transmit 8 bits,
at a clock pulse. A clock pulse means a tick of the clock. So if you want to transmit 8 bits, then you need 8 different lines to transmit this data. So obviously, अगर आप मल्टीपल लाइंस यूज करोगे तो इसके लिए आपको एक्स्ट्रा इन्वेस्टमेंट करनी पड़ेगी. गेटिंग माय पॉइंट ना? सो यूजिंग द पैरेलल ट्रांसमिशन रिजल्ट्स इन एक्स्ट्रा कॉस्ट. दिस इज द डिसएडवांटेज एंड द एडवांटेज इज द स्पीड. नाउ द सेकंड टाइप ऑफ ट्रांसमिशन इज कॉल्ड सीरियल ट्रांसमिशन, द ऑपोजिट टू द पैरेलल. इन पैरेलल यू आर सेंडिंग the multiple bits on multiple lines at the same time. But in serial communication, you will transmit the multiple bits on the same time at the on the same link at the different times. So ab suppose kijiye wahi scenario hai fir se ki you want to transmit the 8 bits. Now you won't be transmitting the 8 bits at the same time. Now what will you do? You will use a single communication line between two computing devices. I would like to request you to switch off your mic, Vivek. Kindly mute yourself. Thank you so much. So in serial transmission, you will be using a single communication line between the computing devices and you will transmit all the bits on the this single line. So of course, if you want to transmit the 8 bits, for example, we are transmitting here 0101001. Because you are using the same communication line, you cannot transmit all the bits at the same time. Let's suppose at time T1. Now, because the link is a shared link, a single link, you will transmit the first bit at time T1, second bit at time T2, like this. So in serial transmission, the various bits are transmitted serially, means one by one. So the serial transmission will be using a single transmission line, but the parallel communication was using multiple lines to transmit the multiple bits at the same time. Now talking about the advantage of the serial communication, obviously, if you will be using the serial communication, it will reduce your cost. Kyunki parallel communication mein kya tha ki hum multiple bits ko transmit karne ke liye multiple lines use kar rahe the. And if you will be using multiple lines, then you need to pay extra for every extra communication line. But in case of serial transmission, we are using the single cable and we are transmitting the bits one by one on a single communication line. Because you are using a single communication line, its cost will be less as compared to the parallel communication. So the biggest advantage of serial transmission is less cost. Now talking about the disadvantages of the serial communication, so पहली तो ये है कि जो क्लियर कट नजर आ रही है डिसएडवांटेज, दैट इज इट विल बी स्लोअर. ठीक है जी, इट विल बी स्लोअर बिकॉज यू आर यूजिंग द सिंगल कम्युनिकेशन लाइन. एंड जो आप थोड़ा सा और सोचने पे एक डिसएडवांटेज आपके सामने आएगी, दैट विल बी क्योंकि जब आप कंप्यूटर में कम्युनिकेशन करते हो ना, जैसे फॉर एग्जाम्पल जैसे मैं पैरेलल की अगर एप्लीकेशन की बात करूं कि पैरेलल कम्युनिकेशन यूज कहाँ पे होती है, तो एग्जांपल है जैसे कीबोर्ड है ना, तो जैसे आपका मॉनिटर डिस्प्ले यूनिट,
these devices basically use the parallel communication. It means जब आप कीबोर्ड से डेटा भेजते हो, इनपुट करते हो कंप्यूटर में, या मेमोरी से वापस आप डिस्प्ले करते हो ऑन द आउटपुट डिवाइस से, आउटपुट डिवाइस दैट इज डिस्प्ले डिवाइस, तो ये सारे पैरेलल होते हैं इन नेचर. तो इट मींस मोस्टली जो कंप्यूटर के अंदर के जो जितने भी डिवाइसेस होते हैं ना कंप्यूटर में इंटरकनेक्टेड, फॉर एग्जांपल रैम, योर सीपीयू, योर ग्राफिक यूनिट, योर कीबोर्ड, योर डिस्प्ले यूनिट, ऑल दीज यूजेस द पैरेलल कम्युनिकेशन. तो जो इंटर कंप्यूटर कम्युनिकेशन होती है, जो कंप्यूटर के अंदर डिवाइसेस, जो उसके अलग अलग डिवाइसेस हैं उनमें जो कम्युनिकेशन होती है वो नॉर्मली होती है पैरेलल कम्युनिकेशन. तो जब आपने क्या हुआ, अब इस केस में क्या हुआ कि अब आपकी जो हम नेटवर्क की बात करते हैं तो हम बात करते हैं दो कंप्यूटर्स की, ठीक है जी. कंप्यूटर के अंदर जो नेटवर्किंग कंप्यूटर के अंदर भी होती है, लेकिन उसके लिए हमारे पास मदरबोर्ड रिस्पॉन्सिबल होता है और हमारे पास सर्किट बोर्ड होता है फॉर फॉर इनेबलिंग द कम्युनिकेशन बिटवीन ऑल द कंपोनेंट्स ऑफ द कंप्यूटर सिस्टम. लेकिन अब बात हम कंप्यूटर के कंपोनेंट्स की, विद इन अ सेम कंप्यूटर की कम्युनिकेशन की बात नहीं कर रहे, हम बात कर रहे हैं कि दो कंप्यूटर्स आपस में कम्युनिकेट कर रहे हैं, इसको हम नेटवर्क बोल देते हैं. अब क्या हुआ कि कंप्यूटर के अंदर जितनी कम्युनिकेशन हो रही है वो सारी है पैरेलल, ठीक है जी. तो यहाँ पे लेट्स अज्यूम दिस इज कंप्यूटर वन. कंप्यूटर वन के कंपोनेंट्स में जितनी कम्युनिकेशन हो रही है दैट इज बेसिकली पैरेलल. और इसी तरह से सिस्टम नंबर टू के अंदर, मींस सिस्टम नंबर टू के जो कंपोनेंट्स हैं वो भी कैसी कम्युनिकेशन यूज कर रहे हैं, पैरेलल कम्युनिकेशन. बट अब आपने इन दोनों कंप्यूटर्स को कनेक्ट कर दिया बाय यूजिंग द सीरियल कम्युनिकेशन, मींस अ सिंगल कम्युनिकेशन लिंक. तब होगा क्या बेसिकली, क्योंकि कंप्यूटर्स की इंटरनल जो कम्युनिकेशन है दैट इज पैरेलल, लेकिन अब हमें डेटा पैरेलल हम बाहर तो भेज नहीं सकते, हमें बाहर भेजना पड़ेगा सीरियल. तो हमें एक एक्स्ट्रा डिवाइस लगाना पड़ेगा जो क्या करे, पैरेलल कम्युनिकेशन को कन्वर्ट कर दे सीरियल कम्युनिकेशन में, तो हम इसको ट्रांसमिट कर देंगे. अब दूसरी साइड पे कंप्यूटर नंबर टू पे फिर से वही चीज होगी, अब इनपुट होगी सिंगल वन, लेकिन जो कंप्यूटिंग के इंटरनल डिवाइसेस हैं उन्होंने तो पैरेलल कम्युनिकेशन यूज करनी है, तो हमें फिर से कन्वर्ट करना पड़ेगा सीरियल को पैरेलल में, मींस सिंगल इनपुट को मल्टीपल आउटपुट्स में. इस कॉन्सेप्ट को हम मल्टीप्लेक्सिंग और डीमल्टीप्लेक्सिंग बोलते हैं. मल्टीप्लेक्सिंग मीन्स मल्टीपल इनपुट्स. अब देखिए फॉर एग्जाम्पल इन दिस केस ऑन सिस्टम नंबर वन वी हैव मल्टीपल इनपुट्स एंड सिंगल आउटपुट, दिस इज कॉल्ड मल्टीप्लेक्सिंग. एंड ऑन द रिसीविंग साइड सिंगल इनपुट एंड मल्टीपल आउटपुट्स. अब जो ये डिवाइस, ये फंक्शनैलिटी है, इसको बोलते हैं डी मल्टीप्लेक्सिंग. तो ऑब्वियसली अब हमने कॉस्ट को सेव करने के लिए सीरियल कम्युनिकेशन यूज कर ली, लेकिन क्योंकि कंप्यूटर के जो इंटरनल कंपोनेंट्स हैं दे यूजेस द पैरेलल कम्युनिकेशन, तो हमें सेंडिंग साइड पे एक एक्स्ट्रा डिवाइस चाहिए जो मल्टीपल इनपुट्स को सिंगल आउटपुट लाइन में कन्वर्ट कर दे. और इसी तरह से वी नीड अ स्पेशलाइज्ड डिवाइस ऑन द रिसीवर साइड आल्सो दैट शुड बी एबल टू कन्वर्ट द सिंगल सिग्नल इनटू द मल्टीपल आउटपुट लाइंस. सो इन सीरियल कम्युनिकेशन यू नीड टू यूज द एक्स्ट्रा पीस ऑफ डिवाइसेस ऑन द सेंडर साइड एज वेल एज ऑन द रिसीवर साइड. सो दिस इज द अनदर डिसएडवांटेज ऑफ द सीरियल कम्युनिकेशन. अब ये चीज क्या करेगी, एक तो आपकी थोड़ी सी कॉस्ट एक्स्ट्रा लगेगी, हाँ वैसे उतनी भी एक्स्ट्रा नहीं लगेगी जितनी सीरियल पैरेलल कम्युनिकेशन में लगती है, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन फिर भी आपकी थोड़ी सी कॉस्ट एक्स्ट्रा लगेगी. और क्योंकि आपने एक नया डिवाइस लगा दिया नेटवर्क में, उसकी एक अलग फंक्शनैलिटी है, तो ये नेटवर्क को कम्युनिकेशन को और भी स्लो कर देगा. आई होप यू अंडरस्टैंड द डिसएडवांटेजेस ऑफ द सीरियल कम्युनिकेशन. अब जैसे हमने पहले ही सेकंड स्लाइड में बात करी थी व्हेन वी टॉक्ड अबाउट द टाइप्स ऑफ सीरियल कम्युनिकेशन, नाउ द सीरियल कम्युनिकेशन या सीरियल ट्रांसमिशन कैन बी ऑफ टू टाइप्स, एसिंक्रोनस एंड सिंक्रोनस. तो अब किसी भी चीज को बिफोर अंडरस्टैंडिंग दीज कॉन्सेप्ट
जो मेरा सजेशन रहता है वो यही रहता है कि सबसे पहले ना आपको जो ये वर्ड्स है ना उनका मीनिंग पता होना चाहिए। अगर आपको जब आप कोई कॉन्सेप्ट अंडरस्टैंड करने की कोशिश करते हो, इफ यू आर नॉट क्लियर विद द मीनिंग्स ऑफ द वर्ड्स दैट आर देयर इन द कॉन्सेप्ट, देन यू विल नॉट बी एबल टू अंडरस्टैंड द कॉन्सेप्ट इजीली। तो ये मेरा हमेशा सजेशन रहता है आप लोगों को कि जब भी आप कॉन्सेप्ट को क्लियर करते हो, सबसे पहले आपको जितने उसमें वर्ड्स यूज हो रहे हैं ना उनका मीनिंग पता होना चाहिए। तो अब कौन बताएगा व्हाट इज सिंक्रोनस एंड एसिंक्रोनस मीनिंग? सर एसिंक्रोनस होते हैं जो एक टाइम पे अकर नहीं करते हैं, वेरी गुड, और बहुत सिंक्रोनस उसका ऑपोजिट। वेरी नाइस, वेरी नाइस, बहुत अच्छा आरुषि। सिंक्रोनस मींस हैपनिंग एट द सेम टाइम एंड एसिंक्रोनस मींस नॉट हैपनिंग एट द सेम टाइम। तो अब अगर आपको ये दोनों चीजों का मीनिंग क्लियर है तो आप कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। अब सुनिए क्या होता है। सिंक्रोनस मींस हैपनिंग एट द सेम टाइम। तो सिंक्रोनस कम्युनिकेशन में सेंडर और रिसीवर दोनों एक्टिव रहते हैं, ठीक है जी। सेंडर ने डेटा सेंड किया, रिसीवर भी एक्टिव रहेगा डेटा रिसीव करने के लिए, वो रिस्पॉन्ड करेगा ऑन द रिक्वेस्ट ऑफ द सेंडर। तो दोनों सेम टाइम पे एक्टिव हैं डेटा को सेंड और रिसीव करने पे। सो बोथ आर एक्टिव एट द सेम टाइम एंड द डेटा ट्रांसमिशन एंड एक्सेप्टिंग एट द सेम टाइम। तो इसको बोलते हैं सिंक्रोनस कम्युनिकेशन। एसिंक्रोनस उसका ऑपोजिट हो गया बिल्कुल, नॉट हैपनिंग एट द सेम टाइम। तो सेंडर और रिसीवर सेम टाइम पे एक्टिव नहीं होते। तो आई होप आपको थोड़ा सा आइडिया हो गया होगा कि व्हाट इज सिंक्रोनस ट्रांसमिशन एंड एसिंक्रोनस ट्रांसमिशन। तो चलिए अब डिटेल में डिस्कस करते हैं इसको। सबसे पहले डिस्कस करते हैं एसिंक्रोनस ट्रांसमिशन। सो इन एसिंक्रोनस ट्रांसमिशन यू विल बी सेंडिंग वन करेक्टर और वन नंबर, ठीक है जी, एट द सेम टाइम। सो मींस अब आप डेटा को क्योंकि किसी भी करेक्टर को आप एक करेक्टर को स्टोर करने के लिए कितनी मेमोरी चाहिए बताइए पहले। 4 बिट्स ये किसने आंसर दिया? सिंगल बिट से एक हाँ जी, एकड़ा पैर थी, एकड़ा पैर हूँ नितिन जी। हाँ हाँ नहीं, हाँ जी, हाँ जी बताइए। बोलो भाई, एक करेक्टर को स्टोर करने के लिए कितनी मेमोरी चाहिए? 1 बिट से 1 बिट। ओ वाह जी अभिषेक चौधरी जी, एक बिट दे नाल तुसी एक करेक्टर स्टोर कर देना कंप्यूटर च, बहुत अच्छे। सर बाइट्स आना 1 byte, 8 bits। 8 bits। सो वी रिक्वायर 8 bits टू रिप्रेजेंट अ करेक्टर। आपने क्योंकि यू बेसिकली यूज द एस्की कोड्स है ना, तो एस्की कोड में क्या होता है, हम किसी भी नंबर और करेक्टर को रिप्रेजेंट करते हैं 8 bits में। वही सिस्टम है क्योंकि एक करेक्टर को स्टोर करने के लिए आपको 1 byte मेमोरी चाहिए, 8 bits चाहिए आपको एक करेक्टर या नंबर स्टोर करने के लिए। तो अब एसिंक्रोनस ट्रांसमिशन में क्या होगा, यू विल बी सेंडिंग ओनली वन करेक्टर एट ए टाइम, ठीक है। तो इट मींस आप एक टाइम पे 8 bits सेंड करोगे, ठीक है। तो एसिंक्रोनस या हो सिंक्रोनस, सबसे पहले इस चीज को एक थोड़ा सा और क्लियर कर लेते हैं। चाहे आप सिंक्रोनस यूज करो चाहे आप एसिंक्रोनस ट्रांसमिशन यूज करो, जो टेक्निक हम यूज करते हैं डेटा ट्रांसमिशन के लिए उसको बोलते हैं बिट सिंक्रोनाइजेशन। क्या बोलते हैं? बिट सिंक्रोनाइजेशन। हाँ बिट सिंक्रोनाइजेशन। तो दोनों एसिंक्रोनस और सिंक्रोनस दोनों में जो हम टेक्निक यूज करते हैं उसको बोलते हैं बिट सिंक्रोनाइजेशन। तो एसिंक्रोनस में हम क्या करेंगे, वी विल ट्रांसमिट ओनली वन करेक्टर एट ए टाइम। तो बिट सिंक्रोनाइजेशन कैसे होगी बिटवीन टू डिवाइसेस, इसके लिए हम हर बाइट के लिए एक स्टार्ट बिट यूज करेंगे और एक स्टॉप बिट यूज करेंगे।
तो जैसे ही हमने सपोज करो आप सारे, क्योंकि हम डेटा को करेक्टर वाइज करेक्टर भेजना चाहते हैं, तो सबसे पहले जो भी हमारा मैसेज होगा हम उसको करेक्टर में डिवाइड कर लेंगे। ठीक हो गया? तो करेक्टर में डिवाइड करने के बाद अब एक करेक्टर के लिए हमने यूज करी 8 bits, लेकिन हम बिट सिंक्रोनाइजेशन के अकॉर्डिंगली 2 extra bits यूज करेंगे, एक LSB से पहले एक MSB के बाद। जो बिट हम LSB से पहले यूज करेंगे उसको बोलते हैं स्टार्ट बिट, और जो हम MSB के बाद में यूज करेंगे उसको बोलेंगे स्टॉप बिट। तो स्टार्ट बिट से हमें पता चल जाता है कि हमारा पहला करेक्टर स्टार्ट हो रहा है, और स्टॉप बिट से रिसीवर को पता चल जाता है कि यहाँ पे पहला करेक्टर खत्म हो गया। तो इस तरह से हम डेटा ट्रांसमिशन करते हैं। सो वी यूजेस 2 extra bits। अब ये देखिए, जैसे सपोज कीजिए आपको जो डेटा भेजना था वो था ये, एक्चुअल डेटा था ये, ठीक है जी। लेकिन एसिंक्रोनस में बिकॉज द सेंडर एंड द रिसीवर दे आर नॉट एक्टिव एट द सेम टाइम, तो हमें कोई ना कोई तो टेक्निक चाहिए जिसको यूज करके हम रिसीवर को ये बता सकें कहां से डेटा सेंड होना स्टार्ट हुआ और कहां पे एंड हो रहा है। तो उसके लिए हम 2 extra bits यूज करते हैं, स्टार्ट बिट, और स्टार्ट बिट के लिए हम यूज करते हैं 0 को, और बाइट के एंड में हम यूज करते हैं स्टॉप बिट, और स्टॉप बिट होती है 1। तो फर्स्ट ऑफ ऑल इन एसिंक्रोनस ट्रांसमिशन द सेंडर एंड द रिसीवर दे विल नॉट बी एक्टिव एट द सेम टाइम, वी विल डिवाइड द डेटा इनटू फॉर्म ऑफ करेक्टर्स एंड वी विल अपेंड 2 extra bits विद द करेक्टर और अ बाइट, द स्टार्ट बिट एंड द स्टॉप बिट। द स्टार्ट बिट इज डिनोटेड बाय 0 एंड द स्टॉप बिट इज डिनोटेड बाय द 1। इज इट क्लियर? Yes, sir. मुश्किल तो नहीं लगा? No, sir. तो asynchronous transmission means sender and the receiver are not will not be active at the same time. We will divide. Suppose कीजिए आपने message भेजना है hello, या मैं और simple कर देता हूँ, आपने message भेजना है AB, ठीक है जी। तो सबसे पहले पहला जो करेक्टर भेजना है वो ए है, दूसरा जो करेक्टर भेजना है वो है बी, राइट टू लेफ्ट। तो अब क्या होगा, तो सबसे पहले आप बी की एस की वैल्यू के ए को एस की वैल्यू में चेंज करोगे। व्हाट इज द एस की वैल्यू ऑफ कैपिटल ए? 65 या 97? कैपिटल ए। हाँ जी आरुषि, प्रिया, व्हाट इज द ASCII वैल्यू ऑफ कैपिटल ए? नितिन, रमन, अंकिता जी, गलत बात है। 65 ही है। अच्छा, अब बड़ा 65। कोई आवाज नहीं आ रही थी, फटाफट से मुझे लगता है कि जूम को मिनिमाइज किया जल्दी जल्दी जल्दी, और फिर बोला था आवाज कट रही थी आपकी, तो सुनाई नहीं थी यस सर, आवाज कट रही थी। आवाज कट रही है। हेलो हेलो, यस सर, पीछे क्या ठीक है, क्या समझ नहीं आया? तो कट रही है सर, कट रही है, कट रही है अभी भी सर। पीछे क्या बोला सर, समझ नहीं आया। एक सेकंड, मैं एक अब ठीक है सर। अच्छा ठीक है, यस सर, ठीक है जी, ठीक है। मुझे लगता है कि मैंने ना थोड़ा सा अपना लैपटॉप है ना उसको टिल्ट किया था, तो उसी कारण ना शायद थोड़ी सी गड़बड़ हो गई। हाँ जी, तो ये आप सबसे पहले एम आई ऑडिबल? यस सर। आवाज क्रैक तो नहीं हो रही अब? नो नो
प्लीज आप बता दिया करो ना अगर ऐसी कोई दिक्कत हो तो। तो अब सबसे पहले आपने मैसेज, जो आपका मैसेज है दैट इज ए बी, तो क्योंकि इन एसिंक्रोनस ट्रांसमिशन यू विल सेंडिंग द डेटा करेक्टर बाय करेक्टर, तो ए बी को हम इकट्ठा तो भेजेंगे नहीं, तो सबसे पहले हम भेजेंगे ए को, तो ए का तो ऑब्वियसली ASCII कोड होता है 65 और 65 को हम फिर बाइनरी में कन्वर्ट करेंगे, ठीक हो गया, और वो होगा हमारा एक्चुअल डेटा। तो 65 का बाइनरी इक्विवेलेंट कितना होता है? 1 के बाद 501555551। बिल्कुल ठीक है जी। सो दिस इज का, अब ये दिस इज योर एक्चुअल डेटा। तो एसिंक्रोनस में क्या करेंगे हम, इस डेटा को में हम दो बिट्स एक्स्ट्रा अपेंड कर देंगे, एक स्टार्टिंग में दैट इज 0 और एक एंड में दैट इज 1। तो जब रिसीवर के पास ये जाएगा तो 0 विल डिनोट द स्टार्ट ऑफ द करेक्टर एंड 8 बिट के बाद जो 1 आया दैट विल डिनोट द एंड ऑफ द करेक्टर। तो इस तरह से हम दोनों को सिंक्रोनाइज करेंगे बाय यूजिंग टू एक्स्ट्रा बिट्स, स्टार्ट बिट एंड स्टॉप बिट। तो अब एप्लीकेशंस कौन सी हैं जी एसिंक्रोनस कम्युनिकेशन में? एसिंक्रोनस कीबोर्ड टाइप टर्मिनल्स में यूज होता है। कीबोर्ड टाइप टर्मिनल्स होते हैं जैसे फॉर एग्जांपल आप यूज करते हो ना, जैसे आप हमारी है ना डेस्कटॉप वर्चुअलाइजेशन लैब, मतलब यू आर प्रोवाइडेड विद द स्क्रीन एंड द कीबोर्ड ओनली, प्रोसेसर कहीं और पे पड़ा होता है। तो आप मल्टीपल आपके कंप्यूटर्स जो हैं वो कनेक्टेड होते हैं बाय यूजिंग द कंप्यूटर नेटवर्क। तो मींस आपका एक आपके पास टर्मिनल होंगे मल्टीपल्स, मतलब कीबोर्ड और माउस होगा आपके सामने, लेकिन जो उसका प्रोसेसर रैम है वो किसी और सिस्टम पे सारा हार्डवेयर होगा। तो हम उनको कीबोर्ड और डेस्कटॉप को या मॉनिटर को कनेक्ट कर देते हैं विद द मेन फ्रेम। अब वो जो चीजें होती हैं वो सारी यूज करती हैं एसिंक्रोनस ट्रांसमिशन। और दूसरी एसिंक्रोनस की एग्जांपल है जो इंटरनेट का ट्रैफिक है, मोस्टली आप एसिंक्रोनस लाइंस ही हम यूज करते हैं इंटरनेट ट्रैफिक पे। आपने कभी कभी देखा होगा कि आप जब BSNL आपका मॉडम होगा तो उस पर लिखा होता है ADSL, तो ADSL में ए होती है दैट इज एसिंक्रोनस। तो ए जो आपका इंटरनेट ट्रैफिक है मोस्टली दैट यूजेस द एसिंक्रोनस ट्रांसमिशन टेक्निक। ठीक है जी, क्लियर हो गया? यस सर। तो अब एप्लीकेशन के बाद एडवांटेज। यस सर। तो एडवांटेजेस ऑफ एसिंक्रोनस ट्रांसमिशन, इट इज चीपर ऑब्वियसली। अब दूसरा फायदा ये है कि आप इजीली डिस्टिंग्विश कर सकते हो वन करेक्टर टू द अदर करेक्टर। तो अब सेंडर, और क्योंकि सेंडर और रिसीवर सेम टाइम पे एक्टिव नहीं है, तो अगर दोनों की स्पीड में फर्क हुआ, मतलब उसकी अपलोड स्पीड और रिसीवर की डाउनलोड स्पीड में डिफरेंस हुआ था, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि सेंडर और रिसीवर दे आर नॉट एक्टिव एट द सेम टाइम। ठीक है जी। The fourth advantage is the transmission can start as soon as database to be transmitted becomes available. जैसे ही आपके लिए transmission के लिए कोई चीज आपके पास है, आपने कुछ नहीं सोचना, just transmit it. कुछ wait करने की जरूरत नहीं है, receiver से पूछने की जरूरत नहीं है भाई तू active है या नहीं active है, क्योंकि दोनों asynchronous communication में दोनों same time पे active नहीं होते। और सबसे बड़ा benefit fifth जो है, हम जैसे लोगों के लिए वेरी इजी टू इंप्लीमेंट। सो दीज आर द मेन एडवांटेजेस ऑफ द एसिंक्रोनस ट्रांसमिशन। कॉस्ट, पहला चीपर इन कॉस्ट, द सेकंड इज इट इज वेरी इजी टू डिस्टिंग्विश द डेटा बाइट्स। देन जैसे मतलब अगर आपका सेंडर और रिसीवर की स्पीड में डिफरेंस है तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि एसिंक्रोनस में दोनों सेम टाइम पे एक्टिव नहीं होते। फोर्थ बेनिफिट, जैसे ही आपके पास कुछ डेटा अवेलेबल है टू ट्रांसमिट, जस्ट ट्रांसमिट इट, यू डोंट नीड टू वेट
for the signal from the receiver, or you need to negotiate with the receiver about the transmission of the data. And the fifth, the last but not least, it is very easy to implement. So these are the advantages of the asynchronous transmission. Now let's move to the disadvantages of the asynchronous transmission. So ab cost kam hai, to single line use ho rahi hai, obviously speed iski slow hai, theek hai ji. Aur ab dusri ek main aur disadvantage aapko iski bata dun, jo yahan pe mention kar rakhi hai, insertion of gaps. अब दो चीजें अलग हैं. आपने सपोज कीजिए अब डेटा भेजना था 8 बिट्स है ना, तो मान लीजिए दिस इज योर सेंडर एंड दिस इज योर रिसीवर. तो आपने जो एक्चुअल डेटा भेजना था वो भेजना था 8 बिट्स, ठीक है. लेकिन जब एक्चुअल ट्रांसमिशन हो रही है तो आप कितनी बिट्स भेजोगे, एक स्टार्ट बिट एक्स्ट्रा होगी और एक होगी स्टॉप बिट. तो 8 प्लस 1 प्लस 10 बिट्स, तो टोटल बिट्स कितनी जाएंगी, 10 बिट्स. हाँ, भेजनी कितनी थी, 8 बिट्स. तो एक्स्ट्रा बर्डन पड़ गया ना. यस सर. तो ये बहुत ही क्लियर कट कि आप जितना डेटा भेजना चाहते हो एक्चुअल में उससे ज्यादा डेटा भेज रहे हो, और काफी ज्यादा, 25%, 20%. कितना हुआ एग्जैक्टली exactly? हाँ जी, दो एक्स्ट्रा बिट कितना परसेंटेज एक्स्ट्रा बर्डन डालेगा, 20%. तो इट विल पुट द एक्स्ट्रा बर्डन ऑफ 20% ऑन योर कम्युनिकेशन. तो ये छोटे से करेक्टर, एक करेक्टर के लिए तो ये ठीक ठाक लग रहा है, लेकिन व्हेन यू will be in a long communication, when you will be transmitting huge amount of that data, then this burden will matter. Ab dusri cheez ye hai, pehla cheez clear ho gaya aapko ki you need to send the extra bits. Ab ek dusra jo disadvantage hai wo ye hai ki har jo aap correct aap matlab aapne data ko divide kar diya in bytes और उसमें start और stop bit लगा दिए. अब हर एक byte के बाद दूसरे byte में हमेशा difference होता है जिसको हम gap बोलते हैं. मतलब आपने पहला character transmit किया, अब दूसरा transmit करने के बीच में, पहले के बाद दूसरा transmit करने के बीच में आपके पास एक gap होएगा, और ये gap कभी भी constant नहीं होता ये synchronous communication में. मान लीजिए आपने 5 भेजने हैं ना characters, तो suppose कीजिए पहला करेक्टर, दूसरा करेक्टर, यहां पे करता हूं ड्रॉ. तो मान लीजिए आपने 5 करेक्टर्स भेजने हैं, पहला करेक्टर, दूसरा, तीसरा, फोर्थ, एंड लेट्स अज्यूम दिस एज फिफ्थ. तो आपकी कम्युनिकेशन यहां से स्टार्ट हुई, तो एक तो बात की 2 बिट्स हर ये देखिए ब्लॉक में एक्स्ट्रा होगी है ना, स्टार्ट बिट और स्टॉप बिट. और दूसरी चीज है ये कि हर ब्लॉक के बीच में एक गैप होगा, और ये गैप जो है कभी भी ये कांस्टेंट नहीं होगा, ये हमेशा वेरिएबल होगा. तो अब ये गैप कांस्टेंट ना होना, अब ज्यादा गैप होना, दिस विल नो, ये और स्लो कर देगा आपकी कम्युनिकेशन को. सर ये गैप कैसे, ये कौन सा गैप जो आप बोल रहे हैं? आप देखिए ना प्रिया जी, आपने सपोज कीजिए 5 करेक्टर भेजने थे, ए बी सी डी एंड ई, ठीक हो गया, आप yes. ए बी सी डी ई, लेकिन आपने अपने मैसेज को करेक्टर्स में डिवाइड कर दिया ना. अब हर करेक्टर में एक स्टार्ट बिट लग गई, एक स्टॉप बिट लग गई, ठीक है. तो yes. जैसे ट्रांसमिशन कंप्लीट होगी आप दूसरा इमीडिएटली ट्रांसमिट नहीं करोगे, इन दोनों में गैप होगा एक. Okay. इसको, और जो ये गैप होगा दैट विल नॉट बी कांस्टेंट अमंग ऑल द ब्लॉक्स, दिस विल फर्दर स्लो डाउन योर कम्युनिकेशन. सो दीज आर द बिगेस्ट डिसएडवांटेजेस ऑफ द एसिंक्रोनस ट्रांसमिशन. अब एक टेक्निकल चीज और देखिए, अब सपोज कीजिए कि हम स्टार्ट बिट किसको मान के चल रहे हैं, जीरो,
जीरो को, वेरी गुड। तो हमने जीरो को कंसिडर किया स्टार्ट बिट। सपोज करो ड्यूरिंग द ट्रांसमिशन, और ड्यूरिंग द ट्रांसमिशन ये स्टार्ट बिट है जो इट्स लॉस्ट, ये लॉस्ट हो गई। तो अब उसको सबसे पहले ये बिट मिली रिसीवर को, और ये बिट कौन सी है? जीरो। और वो ये क्या क्या समझेगा इसको? स्टार्ट बिट, स्टार्ट बिट समझेगा। बट दिस इज द पार्ट ऑफ डेटा, डेटा बिना गड़बड़। यस। अब वो 8 बिट कहां से कैलकुलेट करेगा? यहां से। फिर उसे स्टॉप बिट नहीं मिलेगी। हां, उसको स्टॉप बिट नहीं मिलेगी, फिर गड़बड़ हो जाएगी। अगर सपोज करो कि डेटा ट्रांसफर, हमारा डेटा भी गलत होता है। हाँ, डेटा आपका सारा मीनिंग ही आपका गलत हो गया ना। अब रीड करना पड़ेगा इस केस में आपको सारे का सारा, मतलब एक बिट के अल्टर हो जाने से, एक बिट के अल्टर हो जाने से मतलब मीनिंग लॉस्ट। हाँ जी, और वो भी कौन सी बिट है जो मेरे डेटा का पार्ट ही नहीं है? दिस इज द प्रॉब्लम, दिस इज द बिगेस्ट प्रॉब्लम। अब एक बिट करप्ट हुई जो मेरे डेटा का पार्ट नहीं थी, लेकिन उसके करप्ट हो जाने के कारण मुझे फिर से करेक्टर को वापस भेजना पड़ेगा। yes. तो इसी तरह से अगर स्टॉप बिट में कोई गड़बड़ हो गई, उसको वो नहीं मिली, फिर भी अगर मेरा सारा डेटा ठीक भी मिला है तो फिर भी कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि स्टॉप बिट नहीं मिली, फिर से ये वापस चलेगी सारी चीज। नहीं इतना सीरियल वाले में है जी, जब हम सीरियल ट्रांसमिशन के थ्रू डेटा भेजते हैं तो उसमें शफल नहीं हो जाते बिट्स, या एज इट इज जाते हैं कि पहले नंबर पे यही बिट जाएगी और सेकंड नंबर? देखिए, जब हम ये चीज यूज करते हैं ना, तो अगर तो आप एक्स्ट्रा एरर चेकिंग एल्गोरिथम यूज करोगे, yes. तो हम कैसे मार्क करते हैं? हम ब्लॉक को मार्क करते हैं, ब्लॉक के बीच में बिट्स को मार्क नहीं करते प्रिया ना। अच्छा। जैसे पहला आपने ब्लॉक भेजा उसको मार्क कर दिया ना, फिर दूसरा उसको मार्क कर दिया, लेकिन ब्लॉक के बीच में अगर आपके पास कुछ बिट्स चेंज होती हैं या उनका ऑर्डर चेंज होता है, फिर आपको एरर चेक मैकेनिज्म चलाना पड़ेगा ऑन रिसीवर साइड। तो इट मींस आपने बहुत ही अच्छी बात करी, मैं एक्चुअली इसको नहीं टच करने वाला था क्योंकि इट्स बिट कॉम्प्लिकेटेड नाउ ना। अगर आपका डेटा ऑल्टर हो जाता है तो एसिंक्रोनस की एक सबसे बड़ी डिसएडवांटेज ये भी है, क्योंकि जिस ऑर्डर आपको कोई ये रिलायबिलिटी नहीं देता है ना, कोई श्योरिटी तो है नहीं कि कौन सी कब से ट्रांसमिट हुई है, क्या हुआ है, कि क्या नहीं हुआ। तो हर चीज को मेक श्योर करने के लिए आपको एक्स्ट्रा एल्गोरिदम चलाने पड़ेंगे, और अगर आप डेटा पे एक्स्ट्रा एल्गोरिदम चलाओगे तो वो आपकी कम्युनिकेशन को और भी स्लो कर देंगे। लेकिन हाँ, अब लॉन्ग रेंज कम्युनिकेशन में, क्योंकि दिस इज चीपर, और सबसे बड़ा एडवांटेज क्या है कि सेंडर और रिसीवर की स्पीड सेम ना भी हो तो एसिंक्रोनस इज सक्सेसफुल। और आप दुनिया में देखो, क्या कभी दो कंप्यूटर्स की स्पीड को मैच करना कोई इजी काम है? नहीं है ना। कितना अब सपोज करो, आप सेम, अब हम मोबाइल नेटवर्क की बात करते हैं, लेट्स कंसीडर द एग्जांपल ऑफ द मोबाइल नेटवर्क। तो मोबाइल नेटवर्क पे सपोज करो कि आप एयरटेल, दो मोबाइल्स पे एयरटेल यूज कर रहे हो, आप दोनों का 4G प्लान है, तो इट मींस दोनों की स्पीड क्या होनी चाहिए? सेम। तो कभी आप चेक करके देखना आज, पर होता नहीं ऐसे, सभी की अपनी स्पीड है। तो ऐसे केसेस में एसिंक्रोनस के लिए, कम्युनिकेशन के लिए आपको कोई एक्स्ट्रा एडजस्टमेंट नहीं करनी पड़ती। अब ये देखिए कितनी बड़ी एडवांटेज है ये, जैसे आपको डिसएडवांटेजेस बहुत बड़ी लग रही थी ना, yes. अब आपको इसकी एडवांटेज भी उससे भी ज्यादा बड़ी लग रही होगी यार, कि दोनों की स्पीड मैच करने की कोई जरूरत ही नहीं है। और एक्चुअल वर्ल्ड में होता भी ज्यादातर ऐसा ही है कि दो डिवाइसेस की स्पीड कभी मैच ही नहीं करती ना, उनकी सेंडिंग रिसीविंग और प्रोसेसिंग कैपेबिलिटीज भी उनकी अलग अलग होती है मोस्टली। तो देखिए दोनों चीजें इकट्ठी चलती हैं, एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस। तो बस ट्रेंड ये करता है कि आप कौन सी कंपनी चूज करते हो, डिपेंड्स अपॉन योर रिक्वायरमेंट। अगर शॉर्ट रेंज कम्युनिकेशन यूज कर रहे हो ना, फिर तो पैरेलल कम्युनिकेशन यूज करोगे, ठीक है जी। तो अगर उससे थोड़ी सी ज्यादा रेंज की कम्युनिकेशन है लेकिन फिर भी बहुत ज्यादा नहीं है, फिर आप सिंक्रोनस यूज करोगे, ठीक है जी। लेकिन अगर आप बहुत ही कुछ अनरिलायबल काइंड ऑफ नेटवर्क में नो कनेक्ट करने का सोच रहे हो, तो ऑब्वियसली यू विल यूजिंग द एसिंक्रोनस कम्युनिकेशन। तो
हाँ जी सर, जो ये गैप्स हैं ये एक्स्ट्रा बिट्स की वजह से हैं कि टाइम गैप्स हैं? ये टाइम गैप्स हैं क्योंकि सेंडर और रिसीवर सेम टाइम पे एक्टिव नहीं है ना। हाँ जी। तो जैसे ही आपके पास सपोज करो आपने डेटा जो रेडी करना स्टार्ट किया ए बी सी डी ई था ना, हाँ जी, तो ए को सबसे पहले आपने कन्वर्ट कर लिया ASCII में, रियल टाइम में कन्वर्ट हो गया, ट्रांसमिट कर दिया। जब आपने ट्रांसमिट कर दिया वो, तो इसी बीच में अगर बी का सारा प्रोसेस कंप्लीट हो गया तो वो तो ट्रांसमिट हो जाएगा। लेकिन सपोज करो आरुषि आपका सिस्टम कुछ रीजन से स्लो हो गया या कुछ और ना टेक्निक, तो दोनों में गैप जो है वो चेंज हो जाएगा। यस सर। क्योंकि आप डेटा को कब ट्रांसमिट करते हो, जैसे ही आपके लिए ट्रांसमिशन के लिए डेटा रेडी होता है आप ट्रांसमिट कर देते हो, है ना। तो वो जो रेडीनेस है डेटा की, वो कभी ये जरूरी तो नहीं कि वो रेडीनेस सेम टाइम पे हो डिफरेंट ब्लॉक्स, इट कैन बी डिफरेंट, सो दैट गैप विल बी डिफरेंट, तो वो कांस्टेंट नहीं रहेगा। हाँ जी। तो चलिए मूव करते हैं टुवर्ड्स द नेक्स्ट, सिंक्रोनस ट्रांसमिशन। लीजिए, अब सिंक्रोनस मींस एक्टिव एट द सेम टाइम। अब मेरे सेंडर और रिसीवर दोनों एक्टिव हैं एट द सेम टाइम, एंड वी विल नॉट बी यूजिंग द स्टार्ट एंड द स्टॉप बिट। वी विल नॉट कन्वर्ट द डेटा इनटू कैरेक्टर्स। अब मैं कोई चिंता नहीं करने वाला ये, क्योंकि मेरे सेंडर और रिसीवर दोनों सेम टाइम पे हैं। अब मैं डेटा को स्ट्रीम की फॉर्म में भेज रहा हूँ। देखिए अब डायग्राम में आपको क्लियर होगा ना कि यू हैव नॉट डिवाइडेड द डेटा इनटू ब्लॉक्स। तो वो है करेक्टर बाय करेक्टर ही, लेकिन वो सारे करेक्टर्स कैसे हैं, कॉन्टिन्यूज स्ट्रीम बिट में है, कहीं पे कोई गैप नहीं है, है ना। आप देख सकते हो कोई गैप नहीं है, कोई एक्स्ट्रा बिट्स नहीं है, तो सुपर स्पीड हो गई जी। तो हमने जो फ्रेम से उसको डिवाइड कर दिया स्ट्रीम बिट स्ट्रीम में, तो मैंने कन्वर्ट किया और सभी को सेम टाइम एक के बाद एक भेजना स्टार्ट कर दिया। कोई बिट्स एक्स्ट्रा ऐड नहीं करी, कुछ एक्स्ट्रा गैप नहीं आया बीच में। तो लीजिए जी आपकी ट्रांसमिशन हो गई और सेंडर और रिसीवर दोनों एक्टिव हैं सेम टाइम पे। तो अब आप बोलोगे कि सर फिर हम सिंक्रोनस ही क्यों नहीं यूज करते, ये तो देखने में बहुत बढ़िया लग रही है, क्यों है ना कि कोई गैप नहीं है, कोई एक्स्ट्रा बिट्स नहीं है, है ना, और दोनों सेम टाइम पे एक्टिव हैं, तो ये तो बढ़िया हो गया, तो सिंक्रोनस यूज करनी चाहिए। लेकिन जैसे मैंने पहले कहा था कुछ डिसएडवांटेजेस होती हैं, तो सबसे पहले इसकी एप्लीकेशन देख लेते हैं। एप्लीकेशन तो आपको क्लियर हो ही गई, हाई स्पीड सिंक्रोनस कम्युनिकेशन इज यूज्ड इन हाई स्पीड कम्युनिकेशन नेटवर्क्स। अब एडवांटेज क्या है, बहुत ही फास्टर है, कोई एक्स्ट्रा बिट यूज करने की जरूरत नहीं है, कोई गैप नहीं है, तो तीन एडवांटेजेस हो गई बड़ी बड़ी। मैंने चाहे एक पॉइंट में मेंशन किया है, लेकिन इट डिपेंड्स अपॉन योर प्रेजेंटेशन स्किल। फास्टर, नो एक्स्ट्रा बिट्स एंड नो गैप्स, सो दीज आर द एडवांटेजेस। अब डिसएडवांटेजेस पे आइए। अब सारा कुछ अच्छा चल रहा है, लेकिन क्योंकि अभी हमने इसको टेक्निकली हमें ये पता नहीं भाई ये चीजें हो कैसे रही हैं, तो हम डिसएडवांटेज नहीं बता सकते। अब डिसएडवांटेज डिस्कस करने से हमारा अब टेक्निकली भी क्लियर हो जाएगा कि कम्युनिकेशन होती कैसे है इसमें। तो पहली तो डिसएडवांटेज है वो तो बहुत ही क्लियर है, कॉस्टली, क्योंकि आपको लोकल बफर यूज करने पड़ते हैं सेंडर और रिसीवर दोनों साइड पे, ठीक है। तो और आप दोनों मशीन्स को सिंक्रोनाइज करना पड़ता है बेस्ड अपॉन द क्लॉक्स। अब देखिए दूसरा डिसएडवांटेज पढ़िए जरा, द सेंडर एंड रिसीवर हैव टू ऑपरेट एट द सेम क्लॉक फ्रीक्वेंसी। इट मींस अब हमें इसके लिए एक एक्स्ट्रा मैकेनिज्म चाहिए क्लॉक बेस्ड। जैसे सपोज कीजिए कि सेंडर ने ट्रांसमिट करना स्टार्ट किया और एक मैं मानता हूं एक क्लॉक टिक। एक क्लॉक टिक कितना टाइम होता है एक क्लॉक टिक में? जब आपका क्लॉक है, जब वो एक टिक करता है आपकी, कौन सी चीज मूव करने से सारी चीजें मूव होती हैं जी? सेकंड्स। और एक टिक के साथ कितने सेकंड्स होते हैं? वन सेकंड। बिल्कुल बिल्कुल, एक टिक के साथ एक सेकंड। अब मुझे सेंडर और रिसीवर साइड पे एक क्लॉक लगाना पड़ेगा और उनके टिक्स को मैच करना पड़ेगा,
और फिर ये बताना पड़ेगा कि एक टिक में मैं कितनी बिट्स भेज रहा हूं। गेटिंग माई पॉइंट? अब दो कंप्यूटर मानो इंटरनेट पे लगे हुए हैं, पहले तो उनके क्लॉक्स मैच करना, उनके टिक्स मैच करना है ना, फिर उसके बाद भी ये डिसाइड करना कि एक टिक में कितना बिट्स आएगा, कितना डेटा आएगा। तो इसके लिए बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड एल्गोरिदम की जरूरत है, क्योंकि सेंडर और रिसीवर का हार्डवेयर सेम नहीं होता, सेंडर और रिसीवर के हार्डवेयर की प्रोसेसिंग कैपेबिलिटीज सेम नहीं होती, सेंडर और रिसीवर की अपलोड और डाउनलोड स्पीड सेम नहीं होती। तो ये तो बहुत मुश्किल हो जाएगा। सिंक्रोनस मींस सेंडर की जितनी अपलोड है रिसीवर की उतनी डाउनलोड स्पीड चाहिए, तभी तो आप सिंक्रोनाइज कर पाओगे ना चीजों को। अब सपोज कीजिए कि सेंडर की अपलोड स्पीड है 10 Mbps और रिसीवर की डाउनलोड स्पीड है 8 Mbps, ये तो गड़बड़ हो गई है ना। फिर उसके बाद उनके क्लॉक्स की टिक को मैच करना और कितने बिट्स हैं ये, तो ये दिस इज वेरी कॉम्प्लिकेटेड टू मेंटेन। ठीक है, तो इस सारी कॉम्प्लिकेशन के लिए आपको एक्स्ट्रा पीस ऑफ हार्डवेयर और एल्गोरिदम्स यूज करने पड़ते हैं, दैट इंक्रीज द कॉस्ट ऑफ द सिस्टम सिग्निफिकेंटली। क्लियर हुआ जी? यस सर। यस, दैट्स आर द डिसएडवांटेजेस ऑफ सिंक्रोनस ट्रांसमिशन। सर, एल्गोरिदम से सेकंड्स भी, वो जो टिक्स हैं वो भी मैच करवा सकते हैं? हाँ जी, एल्गोरिदम से ही होगा ना। पहले सेंडर पूछेगा हाँ भाई क्या प्रोसेस है ना, एक एल्गोरिदम से आप सिंक्रोनाइज करोगे ना दोनों को, सेंड कुछ मैसेजेस ट्रांसमिट होंगे ना प्रिया, चेक करने के लिए हाँ भाई कितनी चल रही है, मेरी कितनी चल रही है, फिर वो टेस्ट करेंगे एक दूसरे को, फिर उसके बाद फाइनल नेगोशिएशन के बाद फिर वो क्लियर होंगी सारी चीजें, है ना। तो कुछ भी है कंप्यूटर पे, कुछ भी है, तो हर प्रोसेस को कंट्रोल करने के लिए आपको एल्गोरिथम चाहिए, आपको सॉफ्टवेयर चाहिए। ठीक हो गया? एम आई ऑडिबल? यस सर। प्रिया क्लियर है? प्रिया का कनेक्शन, अच्छा कनेक्शन लॉस्ट हो गया। आ गई सर मैं। हाँ आ गई। ठीक है, क्लियर है प्रिया? सर दोबारा बोल दो। आपने कहा कि अब सपोज करो ना, अब दोनों साइड पे क्लॉक्स मैच करने हैं ना। हाँ जी। तो क्लॉक्स मैच करने के लिए हमें कुछ मैसेज भेजने पड़ेंगे, कुछ टेस्टिंग करनी पड़ेगी ना। कोई भी प्रोसेस को एग्जीक्यूट करने के लिए उसके लिए हमें उस सॉफ्टवेयर चाहिए, एल्गोरिथम चाहिए। तो हर चीज ये सोच रही थी कि एक सेकंड तो कितना ही छोटा होता है, तो इतने छोटे टाइम को भी मैनेज करना और फिर मैच कराना वो कितना डिफिकल्ट है। प्रिया, व्हेन यू टॉक अबाउट द कंप्यूटर सिस्टम ना, यस, बहुत ज्यादा होता है भाई। अच्छा, इसको ऐसे समझते हैं, इसको ऐसे समझते हैं प्लीज। एक सेकंड कंप्यूटर में, कंप्यूटर की दुनिया में एक सेकंड का मतलब समझे जरा। हाँ जी सर। हाँ जी। रमन, अगर आप नहीं समझ, आपको कुछ बिजी हो तो आप जा सकते हो, नो इश्यूज। नहीं नहीं सर, मैंने कहा समझना है। अच्छा अच्छा अच्छा, अब भाई इंटरेस्टेड हो के खत्म करने लेक्चर को। नहीं सर, लास्ट पॉइंट से जा दो। हाँ हाँ ठीक है, तो अब देखते हैं कि कंप्यूटर में एक सेकंड का क्या मतलब है। ठीक है, तो मान लीजिए, हाँ जी नितिन जी। यस सर। मान लीजिए आपका प्रोसेसर जो है वो है 5 GHz का, ठीक है? Yes. और उसमें लगी हुई है 4 cores, तो इट मींस फिजिकली तो प्रोसेसर एक है, लेकिन लॉजिकल प्रोसेसर्स कितने हैं? 4। और हर कोर की क्लॉक स्पीड कितनी है? 5 GHz। तो ये जो प्रोसेसर है एक सेकंड में कितनी इंस्ट्रक्शंस एग्जीक्यूट करेगा बताइए। सर, इसके लिए आपने एक बार डेमो क्लासेस ली, स्टार्टिंग में BCA लगी थी। तो ये जो लेगा 5 × 10⁻⁹, मतलब 5 के साथ कितने 0? 9। हाँ प्रिया जी, कैलकुलेट करके बताएं ये कितना होता है। सर 50 crore।
प्रिया जी हुण दसो ज्यादा तो नहीं लग रहा सेकंड हुण घट तो नहीं लग रहा प्रोसेस करता पिया है ना यस हां जी ਮਤਲਬ 10 ਰੇਸ ਪਾਵਰ 6 ਬਿਟਸ ਤੇ ਉਹੀ ਭੇਜਦਾ ਪਿਆ ਇੰਟਰਨੈਟ ਹੀ 1 ਸੈਕਿੰਡ ਚ ਸਰ 5 ਗੀਗਾਹਰਟਜ਼ ਦਾ ਪ੍ਰੋਸੈਸਰ ਬੜਾ ਮਹਿੰਗਾ ਹੁੰਦਾ ਹਾਂ i9 ਆ ਗਿਆ ਲੈ ਲਓ ਲੈ ਲਓ 45-50,000 ਦਾ ਹੋਣਾ ਪ੍ਰੋਸੈਸਰ ਕਿੰਨੀ ਵੇਚਣੀ ਪੈਣੀ ਹੈਗੀ ਉਹਦੇ ਲਈ 50,000 ਦਾ ਪ੍ਰੋਸੈਸਰ ਹੋਣਾ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਸਰਵਰ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਪ੍ਰੋਸੈਸਰ ਹੁੰਦੇ ਆ ਉਹ ਕਿੰਨੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਜ਼ਿਓਨ ਪ੍ਰੋਸੈਸਰ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਆ ਨਾ ਯੈਸ ਸਰ ਯੈਸ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮਦਰਬੋਰਡ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਨਾ ਉਹਦੇ ਉੱਪਰ 16-16 ਪ੍ਰੋਸੈਸਰ ਵੀ ਲੱਗੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਜ਼ਿਓਨ ਪ੍ਰੋਸੈਸਰ 16-16 ਯੈਸ ਸਰ ਇਦਾਂ ਸਰਵਰ ਇਦਾਂ ਬੰਦੇ ਆ ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ ਜੀ ਹੋਰ ਕੋਈ ਕੁਐਸਚਨ ਜਾਂ ਡਾਊਟ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਪੁੱਛ ਲਓ ਪਲੀਜ਼ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਮੈਂ ਗਰੁੱਪ ਵੀ ਨਾਲ ਹੀ ਚੈੱਕ ਕਰਦਾ ਪਿਆ ਤੁਹਾਡਾ ਨੈਕਸਟ ਦਾ ਆ ਗਿਆ ਨਾ ਸਟਾਰਟ ਨਾਓ ਓਏ ਹੋ ਟੈਸਟ BCA5 ਜਾਵਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮਿੰਗ ਮਹਾਰਾਜ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਤਰੱਕੀਆਂ ਦੇ ਹੋ ਗੁੱਡ ਗੁੱਡ ਆਪਾਂ ਵੀ ਪਲਾਨ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਬਟ ਆਪਾਂ ਵੀ ਐਕਟੀਵਿਟੀ ਸਟਾਰਟ ਕਰਾਂਗੇ ਮੋਸਟ ਪ੍ਰੋਬੇਬਲੀ ਫਰੋਮ ਦਾ ਕਮਿੰਗ ਵੀਕ ਨਾ ਬਟ ਬਹੁਤ ਲਾਈਟ ਜਿਹਾ ਰੱਖਾਂਗੇ ਐਕਟੀਵਿਟੀਜ਼ ਨੂੰ ਨਾ ਯੈਸ ਹਾਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਅਜੇ ਆਪਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਆਪਾਂ ਕਨਸੈਪਚੁਅਲੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝਦੇ ਪਏ ਹਾਂ ਤਾਂ ਆਈਲ ਟ੍ਰਾਈ ਮਾਈ ਲੈਵਲ ਬੈਸਟ ਟੂ ਮੇਕ ਦਾ ਐਕਟੀਵਿਟੀਜ਼ ਨੋ ਕਨਸੈਪਚੁਅਲ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਹੋਰ ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਡਾਊਟ ਹੈਗਾ ਤੇ ਪੁੱਛ ਲਓ ਪਲੀਜ਼ ਸਰ ਇੱਕ ਕੀ ਪੁੱਛਣੀ ਸੀ ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਗੁਰਵਿੰਦਰ ਜੀ ਸਰ A ਦੀ ਵੈਲਿਊ 65 ਕਿੱਦਾਂ ਆਈ ਹਾਂਜੀ A ਦੀ ਵੈਲਿਊ 65 ਜਿਹੜੀ ਦੱਸੀ ਸੀ ਨਾ ਤੁਸੀਂ ਹੈਲੋ ਦੇ ਵਿੱਚ A ਵੀ ਸੈਂਡ ਕਰਨਾ ਪਹਿਲਾਂ ਇਹ ਕਰੋਗੇ ਫਿਰ B A ਦੀ ਵੈਲਿਊ 65 ਕਿੱਦਾਂ ਆਈ ਸਰ ਉਹਦੀ ਵੈਲਿਊ ਤੁਸੀਂ ASCII ਟੇਬਲ ਦੇਖੋ ਗੁਰਵਿੰਦਰ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਗੂਗਲ ਤੇ ਸਰਚ ਕਰਨਾ ASCII ਟੇਬਲ ਇਹ SCII ਉਹ ਸਰ ਕਿਉਂ ਬਣਾਇਆ ਸੀਗਾ ਉਹ ਟੇਬਲ ਕਿਉਂ ਬਣਾਇਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਐਕਸਚੇਂਜ ਕਰਨ ਲਈ ਆਪਾਂ ਇੱਕ ਟੇਬਲ ਫਾਲੋ ਕਰਦੇ ਆ ਸਟੈਂਡਰਡ ਟੇਬਲ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਐਕਸਚੇਂਜ ਕਰਨੀ ਹੈ ਨਾ ਹਾਂਜੀ ਸਰ ਉਹਦੇ ਲਈ ਆਪਾਂ ਇੱਕ ਟੇਬਲ ਫਾਲੋ ਕਰਦੇ ਆ ਠੀਕ ਹੈ ਸਰ ਕੋਡ ਆਫ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਇੰਟਰਫੇਸ ਉਸ ਟੇਬਲ ਦੇ ਅਕੋਰਡਿੰਗ ਹੀ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਕੰਪਿਊਟਰ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਐਕਸਚੇਂਜ ਕਰਦੇ ਆ ਤਾਂ ਬਣਾਇਆ ਸੀ ਸਟੈਂਡਰਡਾਈਜ਼ ਕਰਨ ਲਈ ਓਕੇ ਸਰ ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ ਜੀ ਹੋਰ ਕੋਈ ਕੁਐਸਚਨ ठीक है जी तो थैंक यू सो वेरी मच फॉर अटेंडिंग द सेशन एंड हैव अ नाइस डे थैंक्स थैंक यू सर